शिमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें। डार्लिंग, सब ठीक हो गया है। आज शाम को ठीक 7:30 बजे अपना थोड़ा सा सामान लेकर मेरे घर आ जाना। उसके बाद हम अपनी नई दुनिया बसाने दूर, बहुत दूर चले जाएंगे। लेकिन स्वीराट, याद रखना, ठीक 7:30 बजे। तू तो कह रहा था ऐसा सरप्राइज देगा मुझे कि मेरी जिंदगी का रास्ता ही बदल जाएगा। मुझे तो सिर्फ घड़ी का कांटा ही बदलते दिखाई दे रहा है। थोड़ा सा इंतजार और कर ले यार। अरे यार, सस्पेंस से मेरा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। पर जब ये सस्पेंस खत्म हो जाएगा मेरी जान, तुम्हारा ब्लड प्रेशर हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। रियली? बिलावत? अभी नहीं, अभी चैन से बैठ। अरे यार, चैन कहाँ? जब तक शादी नहीं हो जाती यही बेचैनी रहेगी। कितना चाहते हो अपनी रूबी को? अरे चाहत का मतलब तुम क्या समझो जालिम। चाहत वो भी रूबी से। अपने दिल के खून का एक कतरा जमा के अंगूठी पहनाऊंगा शादी के दिन। क्या रूबी भी तुम्हें इतनी चाहती है? ये भी कोई पूछने की बात है? वो तो कहती है कि पल भर की जुदाई बर्दाश्त नहीं होती। अच्छा, चलो सरप्राइज के लिए तैयार हो जाओ। वहां छुप जाओ। आ गई? हाँ डार्लिंग, मैं तैयार हूँ। बोलो, कहाँ ले जाओगे? एक बार फिर सोच लो, आखिरी बार। सारी जिंदगी के लिए मेरे साथ भाग चलने का इरादा तुम्हारा पक्का है ना? कितनी बार? मैं तुम्हारे बगैर जिंदा नहीं रह सकती। मेरा वर्तमान, मेरा भविष्य, सब कुछ तुम ही हो। क्या सचमुच तुम हीरालाल से प्यार नहीं करती? ओ सुधीर, हाउ कैन यू एक्सपेक्ट दैट? एक अधपगले, निटविट, डल इंसान को कोई प्यार कर सकता है? चलो, अब और देर मत करो। तुम्हारे साथ कहीं भी चलने का मेरा कोई इरादा नहीं है मिस रूबी दत्त। सुधीर, अब मजाक न करो। वो पगला हमें ढूंढता ढूंढता कहीं यहां ना आ जाए। सुन, एक छोटा सा शुक्रिया अदा तो करता जा। नहीं दोस्त, इस सच्चे प्यार की सच्चाई दिखाने के बाद मैं शुक्रिया कहकर तुम्हारा अपमान नहीं करना चाहता। अब समझ में आया इन सब बातों का मतलब। तुम मेरे साथ खेल रहे थे। तो आपने क्या समझ रखा था? किसी इंसान के दिल के साथ खेलने का हक सिर्फ आपका बनता है क्या? तुम शांति शांति शांति। अच्छा, एक बात बताइए, अधीर राय नाम के किसी आदमी को जानती हैं? अधीर राय? हाँ, याद है आपको अधीर राय की? मैं उनका छोटा भाई हूं। जानना चाहती हैं कि अब वो कहां है? एक पागलखाने में। हाँ, पागलखाना। और जानना चाहती हैं कब से? उस दिन से जिस दिन से आपके बाप ने उन्हें चाबुक से मारा और उन पर कुत्ता छोड़ दिया था, उस दिन से वो पागलखाने में। और जब भी मैं उनसे मिलने जाता हूं, जानती हूं मुझे क्या कहते हैं? वो कहते हैं, सुधीर, बदला लेना, उस अपमान का बदला जरूर लेना सुधीर। अच्छा, तो तुमने मुझसे बदला लिया? हाँ, बदला। Now will you please go away from here? Please. डॉक्टर दुबे, अमेरिका की डिग्री तो नहीं मेरे पास, पर इतना जरूर कह सकता हूं, इस डिलीवरी में सिजेरियन ऑपरेशन की कोई जरूरत नहीं थी। मुझे भी ऐसा ही लगता है। इस हॉस्पिटल में जितने भी सिजेरियन ऑपरेशंस होते हैं, उनमें से 90% नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है। न जाने क्यों ये डॉक्टर चतुर्वेदी बिना वजह सिजेरियन ही करते हैं। बिना वजह नहीं, वजह है पैसा। भाई देखो, सिजेरियन ऑपरेशन का मतलब है ऑपरेशन की फीस, नर्सिंग होम में रहने की फीस, यानी ज्यादा मुनाफा। ये एक बहुत बड़ा रैकेट है, और अब हम ये सच इसलिए बोल सकते हैं
कि हमने यहाँ की नौकरी छोड़ देने का फैसला कर लिया है। क्या? हमने मेडिकल कॉलेज में हिपोक्रेटिक ओथ ली थी, सेवा करने की कसम खाई थी, लेकिन हम यहाँ सेवा नहीं कर रहे हैं, अपना जमीर बेच रहे हैं। जमीर? मगर आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? आप अखबारों में इश्तिहार पढ़ती होंगी कि 80-90 रुपए में लीगली अबॉर्शंस होते हैं। फिर ये नर्सिंग होम में हजार रुपए अबॉर्शंस के क्यों लिए जाते हैं? ये रुपए ले जाते हैं मजबूरी के। कुंवारी लड़की या शादीशुदा बच्चलन औरतें अपने केस छुपाने के लिए ये रकमें दे देती। आप रजिस्टर खोल के देख लीजिए, कितने नाम पते गलत लिखाए गए हैं। और गॉड से ये मत कहिए कि डॉक्टर चतुर्वेदी ये सब नहीं जानते। लक्ष्मी, हाँ जी, देखो तो कौन है? मेम साहब घर में है? उनसे कहो कि नंदिनी मल्होत्रा आई है। नंदिनी? अरे आओ आओ आओ। नमस्ते। नमस्ते, बैठो। क्या बात है? कविता जी, जो बात कहना चाहती हूँ पहले इस चिट्ठी में लिख के बताने जा रही थी, फिर सोचा अगर आप मिल गए तो मैं खुद ही बता दूंगी। कहो ना। आपने तो देखा होगा इतने समय में नर्सिंग होम में कितनी तरक्की हो गई है, लेकिन कभी आपने सोचा इतनी जल्दी इतनी तरक्की कैसे हो सकती है? इतना पैसा कहाँ से आया? चिट्ठी में भी मैंने यही लिखा है कि डॉक्टर चतुर्वेदी अपने पेशे और इंसानियत दोनों के रास्ते से भटक गए हैं। मेरे पति के नाम पे जो कलंक लगाने की कोशिश कर रही हो तुम, उसका कोई सबूत? सबसे बड़ा सबूत ये है कविता जी कि ये बात बताने के लिए मैं खुद मिलने आई हूँ आपसे। 2 डॉक्टरों के नाम बता सकती हूँ जो इसी वजह से रिजाइन करके चले गए। कुछ लड़कियों के पते ठिकाने भी मालूम है, लेकिन आप ही सोचिए कि जो बात छिपाने के लिए वो न्यू नर्सिंग होम में आई, वो बात भला आपको क्यों बताएंगे वो? लेकिन ये बातें बताना मेरा फर्ज था। आप माने या ना माने, कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क कैसे नहीं पड़ता? अपने हाथ से जो चिट्ठी लिखी है तुमने, मानहानि के केस में ये तुम्हारे खिलाफ पेश की जाएगी और तुम बदनामी के अंधेरे में गुम हो जाओगी। मैं तो खुद ही एक अंधेरा हूं कविता जी। बदनामी से मैं नहीं डरती, क्योंकि बदनामी का मजा मैं चख चुकी हूं। आपको शायद याद होगा, आप ही के कॉलेज की एक लड़की अचानक किसी लड़के के साथ भाग गई थी। बड़ा स्कैंडल हुआ था। वो लड़की मैं ही हूं, नंदिनी मल्होत्रा। जी हाँ, और वो लड़का था मशहूर प्लेबॉय विक्रम सरीन। मैं घर बसाना चाहती थी, पत्नी बनना चाहती थी, एक मां बनना चाहती थी, लेकिन उसने मुझे पत्नी बनाए बगैर ही मां बना दिया। मैं फिर भी उस बच्चे को अपनाना चाहती थी, लेकिन एक गरीब बेबस लड़की का चाहना क्या और ना चाहना क्या। काफी रुपए खर्च करके एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर को बुलाया गया। मुझसे ये कहा गया कि डॉक्टर सिर्फ एग्जामिन करेगा। उसने मुझे बेहोश कर दिया और जब होश आया तो पता चला कि मेरा बच्चा मार डाला गया है। बच्चे की जगह बदनामी मिली, इसीलिए अदालत वदालत से तो मैं डरती नहीं, लेकिन हाँ, मुझे यकीन है कि आपके पति इतना बड़ा नर्सिंग होम चलाकर किसी स्कैंडल में फंसना पसंद नहीं करेंगे। ये लीजिए, ये डायरी। इस नर्सिंग होम में बड़े अन्याय, बड़े पाप हो रहे हैं। इसमें सारा कच्चा चिट्ठा मिल जाएगा। नाम पते के साथ कई केस हिस्ट्रीज भी हैं। कविता जी, जो कुछ मेरी जिंदगी में हुआ है वो किसी और दुखी लड़की की जिंदगी में नहीं होना चाहिए। इसीलिए अपने पति को संभालिए। आप सुंदर हैं, पवित्र हैं, आप उन्हें बचा सकती हैं। इससे ज्यादा मैं और कुछ नहीं कहना चाहती।
एक्सक्यूज मी सिस्टर, यस, मेरा नाम विक्रम सरीन है और डॉक्टर चतुर्वेदी के साथ आज मेरा अपॉइंटमेंट है। काइंडली लेट हिम नो कि मैं आ गया हूँ। आप एक मिनट ठहरिए, मैं भी पता लगाती हूँ। श्योर। गुड मॉर्निंग सर, कोई विक्रम सरीन आपसे मिलने आए हैं, कहते हैं अपॉइंटमेंट है। ऑल राइट सर, आइए, यहाँ से सीधे ऊपर चले जाइए। थैंक यू सिस्टर। इट्स ओके। May I come in, doctor? वो आइए मिस्टर सरीन, Thank you. प्लीज बी सीटेड। मिस्टर सरीन, मैंने आपके मरीज की अच्छी तरह जांच की है। वो मां बनने वाली है। उन्हें 5वां महीना चल रहा है, बहुत देर हो चुकी है। इस हालत में मैं अबॉर्शन की जिम्मेदारी नहीं लेना चाहता। देखिए डॉक्टर, ये इस लड़की और मेरे खानदान की इज्जत का सवाल है। लड़की शादीशुदा नहीं है, अबॉर्शन नहीं हुआ तो खुदकुशी कर लेगी, इसलिए अबॉर्शन तो कराना ही पड़ेगा। आप इनकार करेंगे तो कोई दूसरा डॉक्टर करेगा। आई एम विलिंग टू पे योर प्राइस। क्या लेंगे? 5,000, 10,000, 15,000? ठीक है, उन्हें भर्ती करा दीजिए और हमारा जो फॉर्म है उसे फिलअप करके साइन कर दीजिए। शुक्रिया डॉक्टर। सुधीर, सुधीर, नंदिनी, इस वक्त तुम यहाँ? यहाँ मेरा दम घुट रहा है, मुझे ऐसे कहीं दूर ले चलो प्लीज, प्लीज। क्या बात क्या है? मैंने अपनी जिंदगी के बारे में तुम्हें सब कुछ बताया था। जिस पाप, जिस कलंक से बचने के लिए मैं यहाँ आई थी, वही पाप मेरे चारों तरफ हो रहा है। मुझे इस नर्सिंग होम से बचा लो प्लीज। She is dead. What? मैंने आपसे पहले बताया था, इसमें खतरा है। ये लीजिए, मैं आपको डेथ सर्टिफिकेट लिख देता हूं। लाश को फौरन ले जाके जला दीजिए। पुलिस? तुमने पुलिस को फोन कर दिया? पुलिस को फोन कर दिया तो कोई बुरा काम तो नहीं किया? सुधीर, जिस आदमी ने मेरे पेट के अंदर खून करवाकर मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी, उसी शैतान ने
आज एक और अभागी लड़की का खून करवा दिया, और वो खून हुआ है डॉक्टर चतुर्वेदी के हाथों। हाँ हाँ, डॉक्टर चतुर्वेदी। और इस काम के लिए उन्हें मिले हैं रुपए 15,000। सुधीर, मैंने तो तुम्हें पहले ही बताया था कि इस नर्सिंग होम में क्या क्या हो रहा है। कविता जी को भी सब बातें बता दी थी, एक डायरी भी दी थी उन्हें जिसमें इस नर्सिंग होम का काला इतिहास लिखा है। लेकिन इसके बाद भी तुम लोगों ने कुछ नहीं किया। वो डायरी जिसमें प्रशांत के पापों का सबूत है वो कविता के पास है? हाँ। नहीं, वो तो हमारे पास होनी चाहिए। और सुनो, वो ऑपरेशन की फाइल भी क्या नर्सिंग होम में है? हाँ। उसे भी हमें अपने कब्जे में कर लेना चाहिए, तभी तो सारे सबूत हमारे पास होंगे। चलो। ये रही। ऐसे क्यों बैठे हैं? तबीयत तो ठीक है ना? सर में दर्द है थोड़ा सा। बुखार तो नहीं है? नहीं भाई, कहा ना, बस दर्द है थोड़ा सा। डॉक्टर चतुर्वेदी। क्या? कैसे हो? किसने खबर दी? मैं भी आता हूं। क्या हुआ? एक इमरजेंसी केस आ गया। हेलो, न्यू नर्सिंग होम। मैं मिसेस चतुर्वेदी बोल रही हूँ। अब बता सकती हैं बात क्या है? एक फोन आया था कहीं से, सुनते ही डॉक्टर साहब परेशान होकर बाहर चले गए। वो फोन मैंने ही किया था। बहुत बुरी खबर है। आज शाम 6 बजे एक ऑपरेशन हुआ था। पेशेंट ऑपरेशन टेबल पर ही गुजर गई। उसके घर वाले जब शमशान लाश जलाने के लिए ले गए तो पुलिस ने वहां आकर लाश को अपने कब्जे में कर लिया और पोस्टमार्टम के लिए ले गए हैं। तो जल्दी से डॉक्टर सुधीर को इन्फॉर्म कर दीजिए प्लीज। जी, मैंने बहुत कोशिश की मगर वो मिले नहीं। वैसे पेशेंट गुजरने की बात उन्हें मालूम है क्योंकि उसके ठीक आधे घंटे बाद वो नर्सिंग होम आए थे और मिस मल्होत्रा को लेकर न जाने कहाँ चले गए। आप बता सकती हैं क्या ऑपरेशन हुआ था? माफ कीजिए, मैं मजबूर हूँ। सुशीला जी, ये चाबी लीजिए और जल्दी से आज वाले केस की फाइल है उसे जला देना है। वो फाइल तो डॉक्टर राय ले गए सर। सुधीर? सुधीर क्यों ले गया? कब ले गया? आपके जाने के आधे घंटे बाद यहाँ आए थे। मिस मल्होत्रा को लेकर कहीं बाहर चले गए। कुछ देर पहले फिर आए थे। सीधे ऊपर ऑफिस में गए और फाइल निकाल कर ले गए। क्यों ले जाने दी वो फाइल आपने? मैं कैसे मना करती सर, वो आपके पार्टनर है और सेफ की एक चाबी उनके पास भी रहती है। अब समझा पुलिस को खबर किसने की। हेलो, मैं चिल्ड्रन वार्ड के डॉक्टर सुधीर से बात कर सकती हूँ? मैं तो यहाँ हूँ भाई। क्या बात है, ऐसे क्यों देख रहे हो? क्यों, तुम नहीं जानते? क्या नहीं जानता? देखो, बनो मत। तुम नंदिनी के साथ नर्सिंग होम गए थे। अच्छा अच्छा अच्छा,
उस केस के बारे में बात कर रहे हो तुम? भाई उसके बारे में मैं क्या कर सकता हूं, तुम ही बोलो। ये तो एक ना एक दिन होना ही था। अब प्रशांत कोई दूध पीता बच्चा तो है नहीं। देखो, जंग के मैदान में उतरने से या तो जीत होती है या हार होती है। इस खेल में खतरा है, इसीलिए तो खेलने में मजा आ रहा है। मैं तो समझती थी हमारी मुसीबत में अगर कोई सहारा है तो सिर्फ तुम। ओफो, अरे भाई इसीलिए तो यहां आया हूं। मुसीबत के वक्त दिमाग से काम लेना चाहिए। एक कप चाय बना के लाओ मेरे लिए, तब तक मैं जरा आराम से सोचता हूं। जाओ। यहाँ क्या कर रहे हो? वो डायरी ढूंढ रहा हूं। कौन सी डायरी? वही जिसमें प्रशांत की सारी करतूतें लिखी हुई हैं, नंदिनी वाले। निकल जाओ। जिद मत करो कविता, मुझे वो डायरी चाहिए। मैं कहती हूँ निकल जाओ। वाह, क्या कमाल की डायरी है। सबूत ही सबूत। आपका भी जवाब नहीं डॉक्टर प्रशांत चतुर्वेदी। मैं तुम्हें देवता समझती थी, लेकिन आज पता चला कि तुम। कि मैं राक्षस हूं, शैतान हूं, जानवर हूं, है ना? तो फिर इस जानवर से कभी लड़ने की कोशिश मत करना। अलमारी की चाबी लाओ। चाबी लाओ अलमारी की। आज समझ में आया उस दिन क्यों कहा था तुमने। तुमसे कोई चीज छीनी तो उसे बर्बाद किए बगैर तुम चैन की सांस नहीं लेते। प्रशांत ने मुझे तुमसे छीन लिया, तुम मुझे नहीं पा सके, इसलिए बदला लेने आए हो ना। सखी, इतनी सीधी सी बात समझने में तुमने इतनी देर लगा दी। मेरी नजर देख के भी तुम्हें पता नहीं चला कि मैं किस तरह तुम्हें न पाकर तड़पता रहा। मेरी आंखों की आग में तुम्हें अपनी बर्बादी नहीं दिखाई दी? कैसी औरत हो तुम? तुम्हारे अंदर एहसानमंदी नाम की कोई चीज नहीं। तुम इस घर के टुकड़ों पर पले हो। रोने धोने से आदमी का दिल पिघलता है मिसेस प्रशांत चतुर्वेदी, जानवर का नहीं। इन आंसुओं को बर्बाद मत कीजिए। Oh, Dr. Chaturvedi? Yes? You are under arrest. Follow me. हेलो। मिसेस चतुर्वेदी? यस। अभी अभी पुलिस डॉक्टर चतुर्वेदी को अरेस्ट करके ले गई। नंदिनी, तुम आ गए क्या डॉक्टर चतुर्वेदी को? हाँ,
प्रशांत तो पकड़ा गया, लेकिन मैं भी फंस सकता हूं। 50% पार्टनर हूं ना, इसलिए मैं नहीं चाहता कि इस केस का कोई भी गवाह यहां मौजूद रहे। ये लो 10,000 रुपए और अभी बंबई छोड़कर चली जाऊं। क्यों? मैं नहीं जाऊंगी। मैं अपनी आंख से देखना चाहती हूँ कि अदालत जब डॉक्टर चतुर्वेदी को सजा देती है तो उनके चेहरे का रंग कैसे बदलता है। बहुत एक्साइटेड नजर आ रही हो तुम। That's bad. That's very bad. तुम्हें शांत करने के लिए कुछ करना होगा मुझे। ये इंजेक्शन दे देता हूं तुम्हें। ये कैसा इंजेक्शन है ये? बहुत मामूली सा इंजेक्शन है, बिना दवा वाला। इसके अंदर सिर्फ हवा भरी हुई है। इस सुई की नोक को मैं तुम्हारी नस के अंदर चुभाऊंगा और एक छोटा सा हवा का बुलबुला तुम्हारे जिस्म के अंदर डाल दूंगा। ये एयर बबल आहिस्ते आहिस्ते तुम्हारे हार्ट की तरफ बढ़ेगा और उसके बाद अंधेरा ही अंधेरा। नहीं सुधीर, सुधीर, नहीं। तुम्हें कोई तकलीफ नहीं? नहीं। और मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं रहेगा। अब क्या लेने आए हो? ये शरीर? आपको छोड़ दिया पुलिस ने? हाँ कविता, अचानक क्या कुछ हो गया? मैं अपना जुर्म कबूल करने जा रहा था कि सुधीर आ गया। वाह, मॉडर्न जीसस क्राइस्ट दुनिया के गुनाहों के बोझ का क्रॉस उठाने के लिए तैयार खड़ा है। वंडरफुल। कब तक मेरे गुनाहों की सजा मुझसे चुराता रहेगा? कब तक? बस बहुत बन चुका मैं तेरे लिए स्वर्ग की सीढ़ी। अगर सजा भुगतने का इतना ही शौक है तो खुद गुनाह करो, सजा भुगत। आपका परिचय? मेरा परिचय आपको अपनी पुरानी फाइलों में मिल जाएगा। वैसे मेरा नाम सुधीर रॉय है, डॉक्टर सुधीर रॉय। नियो नर्सिंग होम का पार्टनर हूं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूं, पर गरीबी की कड़वाहट अभी तक मेरी जबान की नोक पर जिंदा है। इसलिए पैसे कमाना चाहता हूं, सीधे हाथ से भी और उल्टे हाथ से भी। इसीलिए इससे छुपा करके इलीगल अबॉर्शंस करता रहा हूं। जितने बड़े घर की लड़की उतनी बड़ी फीस। तुम्हारी मां का फैशन तो अभी तक आया नहीं ना? ये जो लड़की मरी है, इसका ऑपरेशन मैंने किया था। सुधीर, व्हाट नॉनसेंस आर यू टॉकिंग? मैं ये कभी नहीं होने दूंगा। ये रही वो केस फाइल जिस पर मेरे दस्तखत हैं, और ये वो 15,000 रुपए उस लड़की की मौत के दाम। इंस्पेक्टर साहब, ये झूठ। मैं अपना जुर्म कबूल करता हूं और अपने आप को कानून के हवाले करता हूं। इंस्पेक्टर, डेथ सर्टिफिकेट पे जो इसके सिग्नेचर्स हैं वो इसने मेरी जान बचाने के लिए किए थे। आपको अपने कन्फेशन का अंजाम मालूम है? मालूम करके आया हूं आपसे। 10-15 साल जेल में, और जब जेल से छूटूंगा तो डॉक्टरी नहीं कर सकूंगा, मगर इसे अपने कंधे पे चढ़ के आकाश नहीं छूने दूंगा। सुधीर, मैं Shut up! And don't try to be smart! एक पालतू कुत्ते की तरह तुम लोगों की मेहरबानी के टुकड़े खा खाकर बहुत दिन जी लिया मैंने। अब अपनी जिंदगी जीना चाहता हूं, चाहे वो जेल में ही क्यों न गुजरे, समझे? ऑफिसर, मैं 2 मिनट इससे अकेले में बात कर सकता हूं? जरूर, बट यू आर अंडर अरेस्ट। थैंक यू। ये क्या नाटक कर रहा है तू? नाटक तो तू कर रहा है प्रशांत। जब से अमेरिका से लौटा है तूने ये नाटक शुरू कर दिया, लेकिन इस नाटक में तूने मुझे कोई हिस्सा दिया ही नहीं, इसलिए क्लाइमेक्स में तो मुझे आना ही था।
प्रशांत, सखी से मेरी तरफ से माफी मांग लेना। कहना मैंने जो कुछ भी किया घर की इज्जत आबरू बचाने के लिए किया। वो पैसे और डायरी मैंने जबरदस्ती इसलिए लिया क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि पुलिस को कोई सबूत मिले। इसलिए मैंने नंदिनी को भी बॉम्बे से भगा दिया। प्रशांत, तू पैसे के पीछे भागते भागते बहुत थक गया होगा। जा, घर जा। नहीं, मैं अपनी बाकी जिंदगी अपनी आत्मा अपने जमीर के साथ जीना चाहता हूं। जो पाप मैंने किया उसकी सजा मुझे मिलनी चाहिए। इससे बड़ी सजा और क्या हो सकती है प्रशांत, कि तू ये जिंदगी भर नहीं भूलेगा कि तेरे किए की सजा मैं भुगत रहा हूं। जा, कर जा। इस तरह उसने तो अपनी सारी जिंदगी का कर्जा उतार दिया, लेकिन मैं अब क्या करूं? मैं अब क्या करूं? हे भगवान, हे भगवान। सखी, लाल किनारे की सफेद साड़ी में कितनी अच्छी लग रही हो तुम, बिल्कुल देवी। तुमने तो सारा कर्जा उतार दिया सूद समेत, लेकिन मेरे ऊपर तो किसी का कोई कर्जा नहीं था। अब मैं क्या करूं? अब मैं उस घर में कैसे रहूं? तुम मुझे बहुत अपना समझती हो ना सखी। तुम्हें नहीं मालूम सुधीर, मैं तुम्हें कितना अपना समझती हूँ, कितना अपना। मुझे खुद ही नहीं मालूम था। तो सुनो, मैंने अपनी जिंदगी में अगर किसी लड़की को बहुत अपना समझा है, किसी को बहुत सम्मान दिया है, तो वो तुम हो सके। लेकिन इतना भी जान लो, जिस दिन तुम प्रशांत को खो दोगी उस दिन मुझे भी खो दोगे। माना कि प्रशांत भटक गया था, लेकिन क्या इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं? पत्नी के नाते क्या तुम उसे प्यार की डोर में जकड़ कर रख नहीं सकती थी? ये हार अगर प्रशांत की है तो ये तुम्हारी भी हार है। हमारा समाज ही ऐसा है जहां हर चीज पैसों में तौली जाती है। तुम उसे यहां से दूर, बहुत दूर कहीं ले जा सके, जहां अभी तक हमारी ये सड़ी गली सभ्यता न पहुंची हो। वहां रहकर वो अपने आप को खोज लेगा, पा लेगा, सब ठीक हो जाएगा सखी। फिर यहां 10 साल काटने के बाद जब मैं बाहर आऊंगा तो इतने बड़े कलंक का बोझ लेकर कहां जाऊंगा? कहां सर छुपाऊंगा? इस दुनिया में तुम दोनों के सिवा और कौन है मेरा? और मैं चाहता हूं कि जब मैं वहां आऊं तो देखूं कि तुम लोगों ने घर को सचमुच घर बना लिया। और वो घर ही क्या सखी जिसमें किसी बच्चे के हंसने की आवाज न सुनाई दे, उसकी पुकार न सुनाई दे। मां, मां,